बना के दे बड़े घर के चले चले गए नहीं वो जड़ी बाहर खड़ी सी कौन कोई ये कदी रहनी है कैसे बनाते पे मैं कम नहीं चाहिए नहीं बाहर तो देखो चाहिए बारह ते निकलेंगे ना 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 जी किला रोड में रहते हैं ये व्रत ना बेटे का पुत्र का होता है और देवी देवता का होता है। इस दिन हम ये बाबा जी के नाम पे बेटे के नाम पे रोड बनाते हैं और चने भिगोते हैं और उसी के साथ पूजा करते हैं। ये पूजा पानी के किनारे की जाती है। ये घर में सुख शांति के लिए, बच्चों की हर मनोकामना के लिए देवी देवते घर में सुख शांति देते हैं। जिनको नहीं भी पता हो तो उनको भी ये व्रत करना चाहिए। इससे घर में सुख शांति आती है और देवी देवते खुश होते हैं। थैंक यू।